हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू डी कंस्ट्रक्शन। सो फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करेंगे स्लैब शटरिंग के बारे में। जैसे कि आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये जो स्लैब की शटरिंग किया है एंड ये आप देख सकते हैं ये बीम की शटरिंग की है। तो ये बीम की स्लैब की शटरिंग कैसे होती है, इसके कंपोनेंट पार्ट्स क्या होते हैं, ये सब आज हम डिस्कस करेंगे वन बाय वन। तो ये आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये स्लैब है, ये स्लैब की शटरिंग किया हुआ है। आप देख सकते हैं यहाँ से ये जो है ये स्लैब का लेंथ है, तो ये स्लैब की लेंथ में शटरिंग है एंड ये जो है ये हमारा बीम है। तो ये आप देख सकते हैं ये टॉप से है, ये हमारा जो स्लैब का थिकनेस होता है उसके हिसाब से ये स्लैब का 100 फीट में हम ये बॉटम में स्लैब की शटरिंग करते हैं एंड ये बीम की विड्थ के हिसाब से हम स्लैब की शटरिंग करते हैं। एंड स्लैब टॉप से जनरली बीम बॉटम तक रहता है। तो आप देखेंगे ये बीम बॉटम से जो है हमारा ये डेप्थ लेके पूरा हमारा ये बीम का शटरिंग किया हुआ है। तो इसी के बारे में फ्रेंड्स आज डिस्कस करेंगे हम इस वीडियो में। तो चलिए फ्रेंड्स, स्लैब की शटरिंग के नीचे जाते हैं एंड देखते हैं कि कैसे स्लैब की शटरिंग होती है। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं हम ये स्लैब के नीचे आ गए। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये हमारा जो प्रॉप्स है, ये आप देखेंगे ये हमारा ये होता है प्रॉप्स। ये जनरली हमारा लोड कैरिंग कैपेसिटी इसकी 1 टन से 1.5 टन होती है, मीन्स 1 टन टू 1.5 टन, बट डिपेंड करता है फ्रेंड्स इसका गेज कितना है, कैसा है। तो हम पहले प्रॉप्स के बारे में देख लेते हैं। तो ये प्रॉप्स फ्रेंड्स, ये देख सकते हैं ये हमारा आउटर होता है एंड ये जो देख सकते हैं ये हमारा इनर है एंड इसकी जो ओवरलैप डिस्टेंस है ये होती है फ्रेंड्स 450 mm। एंड ये देख सकते हैं ये हमारी चूड़ी होती है, इससे हम इसकी हाइट को एडजस्ट करते हैं। तो ये फ्रेंड्स, एंड ये जो है ये हमारा पिन है जिससे हम फिक्स करने पे ये हमारा जो भी हाइट रिक्वायर्ड हाइट है उस पर हम उसको फिक्स कर सकते हैं। तो ये हो गया फ्रेंड्स हमारा प्रॉप्स। तो प्रॉप्स के बाद में फ्रेंड्स हम सबसे पहले इसको देख सकते हैं, हमने ये इसको टाइट करके रखा है। इससे सबसे पहले फ्रेंड्स हम ये आप देख सकते हैं इसको हम बोलते हैं बियरर। जो हमारा स्लैब ये जो प्लाई होगी फ्रेंड्स, प्लाई पे जो रेस्ट होता है, ये जो आई बीम देख रहे हैं आप, इसको बोलते हैं हम जॉइस्ट। एंड ये जो आप देख सकते हैं सेकंड वाला, इसको बोलते हैं बियरर। ये फ्रेंड्स इसके हिसाब से हमारा ये आप देख सकते हैं ये एक बियरर है एंड ये सेकंड बियरर है। तो ये हमारे ये 2 हो गए बियरर। तो एंड ये जो आप देख सकते हैं ये जो है ये हमारी जॉइस्ट है। तो जनरली जॉइस्ट 450 mm एज पर डिज़ाइन जो रहेगा उसका स्पेसिंग होता है। एंड ये आप देख सकते हैं ये जो हमारी बियरर है इसका जनरली 1 मीटर 1.2 मीटर जो भी रिक्वायर्ड डेप्थ होगा उसके हिसाब से हम इसको प्रॉप्स को वर्टिकली एडजस्ट करके स्लैब की शटरिंग स्टार्ट करते हैं। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये हमारा बियरर्स है, ये हमारा जॉइस्ट है, ये हमारी प्लाई है, ये हमारा स्लैब हो गया। एंड ये आप देख सकते हैं ये हमारा ये बीम बॉटम है। ये आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये जो है इसको हम बोलते हैं टोपी। जो भी हमारी बीम की बॉटम होगी वहाँ पे सबसे पहले हम टोपी फिक्स करते हैं एंड टोपी के साथ में हम ये बीम फिक्स करते हैं, बीम की बॉटम जो भी डेप्थ होगी। और उसके साइड में ये आप देख सकते हैं बीम की साइड है, आप देखेंगे ऊपर ये हमारी बीम है एंड ये स्लैब है। तो हम ये बीम की साइड लगाते हैं जो स्लैब की डेप्थ के हिसाब से एंड ये स्लैब की बॉटम में स्लैब 100 फीट में शटरिंग करते हैं। आप देख सकते हैं ये इस टाइप से फ्रेंड्स बेसिक हम स्लैब की शटरिंग करते हैं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ये जो है ये हमारा बीम बॉटम है, ये आप देख सकते हैं ये बीम बॉटम है। तो ये जनरली बीम बॉटम जब मेकिंग करते हैं फ्रेंड्स इसको बोलते हैं रेलिंग पट्टी। ये रेलिंग पट्टी फ्रेंड्स बीम बॉटम में बोथ साइड होती है, आप देख सकते हैं ये बोथ साइड है। इसमें देखिए फ्रेंड्स साइड में भी ये एक बॉटम में लगा है ये रेलिंग पट्टी, ये 4 इंच बाई 1.5 इंच रहता है। एंड ये देख सकते हैं फ्रेंड्स ये स्टड्स होते हैं, ये 400 में सेंटर टू सेंटर में रखते हैं। ये आप देख सकते हैं ये स्टड्स है। और ये जो है ये हमारा काटकोना लाफ है, आप देखो ये वाला। ये इस टाइप से हम ये पहले बीम की शटरिंग करते हैं, उसके बाद में स्लैब की शटरिंग करते हैं। एंड ये स्लैब की शटरिंग में आप देखेंगे जो फर्स्ट है इसको हम जॉइस्ट बोलते हैं। ये एज पर डिज़ाइन अभी आपने देखा था आई बीम यूज़ किया था। अभी यहाँ पे स्क्वायर पाइप जैसा भी मटेरियल अवेलेबल होगा एंड जो डिफ्लेक्शन होगा उसके हिसाब से हम डिज़ाइन करते हैं। एंड ये सेकंड जो होता है इसको हम बोलते हैं, आप देख सकते हैं ये जो है ये बियरर है। इसका स्पेसिंग देखिए ये 1.2 मीटर है। ये हमारा बियरर है, ये जॉइस्ट है। इस टाइप से हमारा ये प्रॉप्स है। तो इस टाइप से हम फ्रेंड्स स्लैब की शटरिंग करते हैं। एंड ये हमारी बीम की शटरिंग है। बीम की शटरिंग में ये वेलिंग पट्टी हो गई एंड ये स्टड्स हो गया। इसका भी स्पेसिंग फ्रेंड्स 450 mm सेंटर टू सेंटर होता है।
एंड ये जो है ये हमारी चाबी है, ये 3 इंच बाई 3 इंच की जनरली चाबी यूज़ करते हैं। ये देख रहे हैं आप, ये बीम बॉटम में चाबी यूज़ करते हैं। एंड फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ये हमारी बीम बॉटम के नीचे चाबी 3 इंच बाई 3 इंच ही हम ये चाबी यूज़ करते हैं। एंड ये देख सकते हैं बीम बॉटम के नीचे, ये जो हमारा बीम बॉटम है इसके नीचे हमने आई बीम यूज़ किया है। ये एज पर डिफ्लेक्शन, बीम डेप्थ वो एंड कितना कंक्रीट का स्लैब का थिकनेस है, वो जितना लोड आने वाला है उस हिसाब से ये डिज़ाइन होता है। एंड ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये हमारा प्रॉप्स है, ये प्रॉप्स के हिसाब से हम ये सब स्लैब की शटरिंग करते हैं। तो होप सो फ्रेंड्स आप लोगों को बेसिक कंपोनेंट्स स्लैब के समझ में आ गए होंगे कि कैसे स्लैब की शटरिंग करते हैं एंड बेसिक स्लैब के कंपोनेंट पार्ट्स क्या होते हैं। सो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स। सो फ्रेंड्स मैं आप लोगों को टॉप लेवल से दिखाता हूँ कि कैसे स्लैब की शटरिंग होती है। ये आप देख सकते हैं, ये हमारा स्लैब है, ये हमारी बीम है। एंड यहाँ से देखेंगे ये हमारी बीम है। ये आप देखेंगे जो बीम की डेप्थ होती है इसको हम बोलते हैं बीम बॉटम। एंड ये जो होता है ये दोनों, ये जो बीम की विड्थ के हिसाब से बीम साइड मारते हैं। एंड ये जो आप देख सकते हैं ये जो है फर्स्ट जो यूज़ होता है उसको हम बोलते हैं, ये जो हो गया ये हमारा जॉइस्ट है एंड ये बियरर है। एंड इसकी स्पेसिंग जनरली 450 mm सेंटर टू सेंटर होती है। एंड ये जो यूज़ होगा ये हमारा एज पर डिज़ाइन 1 मीटर से 1500 के बीच में, 1 मीटर और 1.5 मीटर सेंटर टू सेंटर स्पेसिंग। एंड यही सेंटर टू सेंटर स्पेसिंग में हमारे जैक मुंडास जो हमारे हैं वो सपोर्ट यूज़ करते हैं। तो होप सो फ्रेंड्स आप लोगों को एक बेसिक समझ में आ गया होगा कि स्लैब की शटरिंग कैसे करते हैं, स्लैब के कंपोनेंट पार्ट्स क्या होते हैं, बीम डेप्थ क्या होता है, स्लैब की थिकनेस क्या होती है। ये सब बेसिक कंपोनेंट्स है जो साइट पे एज अ सिविल साइट इंजीनियर आपको पता होना चाहिए। सो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।